हेलो फ्रेंड, कैसे हो? उम्मीद करता हूँ खैरियत होंगे। तो पिछले जो शॉर्ट वीडियो में दिखाया था तो वही फ़ोन सेम यही है। तो इसको थोड़ा स्लो मोशन है पहले से थोड़ा। तो इसमें हम करेंगे शॉर्ट फाइंड आउट, इजी तरीके से करते हैं। इसमें फॉइल के साथ एक ऐसी नज़र आ रहा है LUM439V, वो ऐसे हमारा शॉर्ट निकली है। तो हमारा इसको चेंज करने से हमारा काम बन जाएगा। देख लीजिए, एक बार वीडियो कंटिन्यू कीजिए। अगर पसंद आता है तो लाइक शेयर सब्सक्राइब प्लीज़ करना ना भूलें। अगर आपको ऐसा वीडियो पसंद है तो प्लीज़ आप में जुड़े रहना। ना पेश करने का कोशिश करता हूँ, तो बाकी आप लोगों का प्यार है, जो भी सपोर्ट कर रहा हूँ उनको दिल से थैंक यू। यही कामना रहेगा कि आगे भी सपोर्ट करते रहे। वीडियो कंटिन्यू कीजिए। कमेंट करना, वीडियो कैसा लगा कमेंट करना। शॉर्ट इजी तरीके से निकालना।